Dear student, in today's lecture we will discuss some numericals to calculate hardness of water. So our first numerical is, a water sample contains 204 milligram of CaSO4 per liter. Calculate the hardness in terms of CaCO3 equivalent. So this numerical is based on the concept of CaCO3 equivalent. CaCO3 equivalent का concept हम last lecture में discuss कर चुके हैं. Last lecture में हमने formula derive किया था. CaCO3 equivalent is equal to mass of hardness producing substance into multiplication factor. We use this formula here. So our hardness producing substance is CaSO4. And what is the mass given for this CaSO4? It is 204 milligram per liter. So we write this 204 milligram per liter mass of the hardness producing substance and multiplication factor. We use multiplication factor of CaSO4 here. So multiplication factor for CaSO4 is 100 upon 136. When we calculate this, we will get 150 milligram per liter. This is the hardness of given water sample in milligram per liter or in terms of CaCO3 equivalent. Fine. Now we will take next question. So how many grams of FeSO4 dissolved per liter gives 210.5 ppm of hardness. इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि कितना ग्राम FeSO4 का हम 1 लीटर वाटर में डिसॉल्व करें कि उस वाटर की हार्डनेस 210.5 ppm हो जाए. इस क्वेश्चन को भी हम CaCO3 इक्विवेलेंट के कंसेप्ट से सॉल्व करेंगे. सो CaCO3 इक्विवेलेंट, और वी कैन से दिस इज हार्डनेस इज इक्वल टू मास ऑफ हार्डनेस प्रोड्यूसिंग सब्सटेंस इनटू मल्टीप्लिकेशन फैक्टर. सो वी हैव टू फाइंड आउट मास ऑफ हार्डनेस प्रोड्यूसिंग सब्सटेंस इन दिस न्यूमेरिकल. सो what is the hardness given in this numerical? It is 210.5 ppm. So this is 210.5 milligram per liter or ppm. We have to find out this quantity. Suppose this is x. Multiply this with the multiplication factor of FeSO4. Multiplication factor of FeSO4 is 100 upon 152. So when we solve this, we will get x is equal to 210.5 upon 100 into 152. After solving this, we will get 319.96 milligram. 319.96 milligram of FeSO4 is required in 1 liter to produce 210.5 milligram per liter of hardness. But in question, answer is asked in gram. So we have to convert this milligram into grams. तो जब हम इसको milligram में convert करेंगे, we have to divide this 319.96 by 1000. So we will get 0.31996 gram. So this is the final answer. When we dissolve 0.31996 gram of FeSO4 in 1 liter water, then it will produce 210.5 ppm of hardness. Fine. Now next question. Calculate the hardness of a sample of water containing per liter 16.2 milligram CaSO4, 1.4 milligram MgHCO3 whole twice magnesium bicarbonate and 9.5 milligram magnesium chloride. And we have to calculate temporary hardness, permanent hardness and total hardness for this water sample. तो जब आपको इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं तो आप
इसको सॉल्व करने के लिए एक इस तरह से टेबल बनाएंगे। सो फर्स्ट कॉलम ऑफ दिस टेबल कंटेंस सॉल्ट, जो भी सॉल्ट आपको गिवन है, सॉल्ट हो सकता है, आयन हो सकता है, कोई भी कंस्टिट्यूएंट दिया होगा, आप उसको यहाँ पर फर्स्ट कॉलम में लिखेंगे। तो यहाँ पे मुझे CaSO4 दिया है, मैंने CaSO4 लिया, मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट दिया है और MgCl2 दिया है, तो मैंने ये तीनों को लिखी। सेकेंड कॉलम में आप लिखेंगे अमाउंट, इनका जो भी अमाउंट गिवन रहेगा हम वो सेकेंड कॉलम में लिखेंगे। सो CaSO4 इज़ गिवन 16.2, 1.4 इज़ मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट एंड 9.5 इज़ MgCl2, तो ये यहाँ पर हमने अमाउंट लिखा। थर्ड कॉलम आप यूज़ करेंगे मल्टीप्लिकेशन फैक्टर के लिए, तो यहाँ पर जो भी मल्टीप्लिकेशन फैक्टर इस सॉल्ट का होगा वो आप लिखेंगे। CaSO4 का मल्टीप्लिकेशन फैक्टर होता है 100/136, मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट का होता है 100/146, मैग्नीशियम क्लोराइड का होता है 100/95, फाइन। इसके बाद वी हैव टू कैलकुलेट CaCO3 इक्विवेलेंट। CaCO3 इक्विवेलेंट कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये जो अमाउंट गिवन है वी हैव टू मल्टीप्लाई दिस अमाउंट बाय मल्टीप्लिकेशन फैक्टर। तो यहाँ पर हमने मल्टीप्लिकेशन फैक्टर लिया CaSO4 का, दिस इज 100/136 इंटू 16.2, 16.2 इज द अमाउंट गिवन फॉर दिस CaSO4, तो 16.2 मैंने लिया, उससे मुझे रिजल्ट मिलेगा 11.91। सिमिलरली मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट का मल्टीप्लिकेशन फैक्टर लिखा 100/146, इसके अमाउंट से इसे मल्टीप्लाई किया 1.4 और यहाँ से मुझे मिला 0.958। मैग्नीशियम क्लोराइड के लिए मल्टीप्लिकेशन फैक्टर लिखा 100/95 इंटू अमाउंट गिवन इज 9.5, तो यहाँ से आंसर मिला 10। अब ये तीनों मुझे मिल गए हैं CaCO3 इक्विवेलेंट। नाउ वी हैव टू कैलकुलेट टेम्प्रेरी परमानेंट एंड टोटल हार्डनेस ऑफ दिस वाटर सैंपल। तो मैं यहाँ पर टेम्प्रेरी हार्डनेस कैलकुलेट करूँगी सबसे पहले, तो मैं इन सॉल्ट्स को चेक करूँगी, इनमें से ऐसे कौन से सॉल्ट्स हैं जिनकी वजह से टेम्प्रेरी हार्डनेस वाटर में आती है। तो मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट और कैल्शियम बाइकार्बोनेट, ये दो सॉल्ट ऐसे हैं जो क्या करते हैं, वाटर में टेम्प्रेरी हार्डनेस प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट मुझे दिया गया है, तो इसका जो भी अमाउंट होगा वो अमाउंट क्या करेगा, टेम्प्रेरी हार्डनेस प्रोड्यूस करेगा। अब उसका CaCO3 इक्विवेलेंट मैंने निकाल लिया है, मतलब मेरे पास जो रिज़ल्ट आया 0.958 दिस मिलीग्राम पर लीटर इज़ द टेम्प्रेरी हार्डनेस ऑफ वाटर सैंपल, क्योंकि ये मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट का CaCO3 इक्विवेलेंट है। CaCO3 इक्विवेलेंट मतलब हार्डनेस ऑफ वाटर, तो मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट प्रोड्यूसेस टेम्प्रेरी टाइप ऑफ हार्डनेस, तो जितनी हार्डनेस मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट की वजह से होगी वो क्या कहलाएगी, टेम्प्रेरी हार्डनेस। उसके बाद आता है परमानेंट हार्डनेस, तो यहाँ पे परमानेंट हार्डनेस प्रोड्यूसिंग सॉल्ट्स हैं CaSO4 एंड MgCl2। क्लोराइड एंड सल्फेट्स ऑफ कैल्शियम एंड मैग्नीशियम प्रोड्यूसेस परमानेंट टाइप ऑफ हार्डनेस, तो इन दोनों का जो CaCO3 इक्विवेलेंट आया है उसे हम ऐड करेंगे। सो 11.91 प्लस 10, यहाँ से मुझे रिजल्ट मिलेगा 21.91 मिलीग्राम पर लीटर, दिस इज़ द परमानेंट हार्डनेस ऑफ वाटर सैंपल। टोटल हार्डनेस क्या होती है, टेम्प्रेरी हार्डनेस प्लस परमानेंट हार्डनेस, या जो भी सॉल्ट प्रेजेंट है सभी का अगर हम सम कर देते हैं देन वी विल गेट टोटल हार्डनेस ऑफ वाटर सैंपल। तो यहाँ पे टेम्प्रेरी हार्डनेस प्लस परमानेंट हार्डनेस हम लिख सकते हैं, और ये क्या हो जाएगा, टेम्प्रेरी हार्डनेस इज 0.958 प्लस परमानेंट हार्डनेस इज 21.91। जब हम इसे ऐड करेंगे देन वी विल गेट 22.87 ppm और मिलीग्राम पर लीटर, दिस इज़ द टोटल हार्डनेस ऑफ वाटर सैंपल। ये जो वाटर सैंपल आपको दिया गया है उसकी टोटल हार्डनेस, टेम्प्रेरी हार्डनेस और परमानेंट हार्डनेस हमने कैलकुलेट कर ली। Now we will take one more question of this type. So a water sample on analysis has been found to contain the following impurities expressed in ppm.
कैल्शियम बाइकार्बोनेट 8.1 ppm, मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट 14.6 ppm, CaSO4 6.8 ppm, CaCl2 8 ppm, MgSO4 6 ppm, NaCl 2.5 ppm. We have to calculate temporary, permanent and total hardness of this water sample. तो इसे सॉल्व करने के लिए मैंने एक टेबल ड्रॉ करी, जिसमें पहले कॉलम में मैं सारे सॉल्ट लिख दूंगी जो भी न्यूमेरिकल में मुझे गिवन है, दूसरे में मैंने अमाउंट लिखा है, तीसरे में मल्टीप्लिकेशन फैक्टर लिखा है और फोर्थ कॉलम में CaCO3 इक्विवेलेंट। तो कैल्शियम बाइकार्बोनेट का अमाउंट मुझे गिवन है 8.1, मल्टीप्लिकेशन फैक्टर होता है 100/162। अगर मुझे CaCO3 इक्विवेलेंट निकालना होता है देन वी हैव टू मल्टीप्लाई अमाउंट विथ मल्टीप्लिकेशन फैक्टर। तो यहाँ पे 100/162 इंटू 8.1 किया 5 आया। इसी तरह से 100/146 इंटू 14.6 जब मैं करूँगी तो मुझे CaCO3 इक्विवेलेंट ऑफ दिस मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट मिल जाएगा। तो ये आया मेरा 10 ppm। उसके बाद CaSO4 गिवन है, CaSO4 का मल्टीप्लिकेशन फैक्टर होता है 100/136। सो 100/136 इंटू 6.8 इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमें 5 मिलेगा। CaCl2 का मल्टीप्लिकेशन फैक्टर होता है 100/111, इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम अमाउंट से दैट इज़ 8, यहाँ से हमें मिलेगा 7.2। MgSO4 का मल्टीप्लिकेशन फैक्टर होगा 100/120, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 6 से तो हमें रिजल्ट मिलेगा 5। ये हमने CaCO3 इक्विवेलेंट निकाल लिया। अब यहाँ पर एक सॉल्ट दिया है NaCl, तो ये NaCl क्या करेगा, इसका क्या करना है? NaCl आपको सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पर दिया गया है, क्योंकि जब भी NaCl वाटर में डिसॉल्व होगा तो ये हार्डनेस प्रोड्यूस नहीं करेगा। मैंने आपको मल्टीप्लिकेशन फैक्टर की जो टेबल पिछले लेक्चर में बताई थी उसमें ये कुछ सॉल्ट्स जैसे NaCl, KCl, SiO2, Fe2O3 इस तरह के कुछ सॉल्ट्स मैंने आपको बताए थे जो वाटर में हार्डनेस प्रोड्यूस नहीं करते हैं, और अगर इनका अमाउंट कुछ न्यूमेरिकल में दिया जाता है इसका मतलब है वो आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया जा रहा है, उनका आपको कुछ भी नहीं करना है, इसको एज इट इज़ छोड़ देना है। तो हमारी टेबल यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है विदाउट दिस NaCl। नाउ वी हैव टू कैलकुलेट टेम्प्रेरी हार्डनेस। हम चेक करेंगे कौन से सॉल्ट ऐसे हैं जो टेम्प्रेरी हार्डनेस प्रोड्यूस करते हैं। तो इस टेबल में जो सॉल्ट गिवन है कैल्शियम बाइकार्बोनेट एंड मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट, ये दोनों सॉल्ट क्या करते हैं, टेम्प्रेरी टाइप की हार्डनेस प्रोड्यूस करते हैं। तो इनका अमाउंट कितना दिया है, 5 and 10, सो वी विल एड दिस 5 and 10, तो मुझे मिल गया आंसर 15 ppm। 15 ppm इज़ द टेम्प्रेरी हार्डनेस। उसके बाद मैं देखूंगी परमानेंट हार्डनेस। परमानेंट हार्डनेस प्रोड्यूसिंग सॉल्ट है CaSO4, CaCl2, MgSO4। जब इन तीनों का अमाउंट मैं ऐड कर दूंगी देन वी विल गेट परमानेंट हार्डनेस। सो दिस इज 5 + 7.2 + 5, ये मुझे मिला यहाँ से 17.2। टोटल हार्डनेस अगर मुझे निकालनी है तो टोटल हार्डनेस इज इक्वल टू टेम्प्रेरी हार्डनेस प्लस परमानेंट हार्डनेस। तो यहाँ पर 15 + 17.2 करूँगी मैं, इन दोनों को जब मैं ऐड करूँगी तो मुझे मिल जाएगा 32.2 ppm और मिलीग्राम पर लीटर और ppm इक्वल होते हैं। तो इस तरह से हम वाटर सैंपल की टेम्प्रेरी हार्डनेस, परमानेंट हार्डनेस और टोटल हार्डनेस को कैलकुलेट कर सकते हैं। नाउ वी विल टेक नेक्स्ट क्वेश्चन। ए सैंपल ऑफ वाटर ऑन एनालिसिस गेव द फॉलोइंग रिजल्ट्स। CaCO3 10 GPG, GPG ग्रेन्स पर गैलन। CaSO4 2 grains पर गैलन। MgCl2 1 grains पर गैलन। MgSO4 4 grains पर गैलन। Fe2O3 0.04 grains पर गैलन। SiO2 1 grain पर गैलन। वी हैव टू कैलकुलेट टोटल हार्डनेस इन ppm, डिग्री क्लार्क एंड डिग्री फ्रेंच। जब मैंने यूनिट्स ऑफ हार्डनेस डिस्कस की थी तब मैंने आपको बताया था कि डिग्री क्लार्क और ग्रेन्स पर गैलन एक ही बात होती है। तो यहाँ पर हमें जो यूनिट्स दी गई हैं वो सारी ग्रेन्स पर गैलन दिया गया है, या हम समझें इसे डिग्री क्लार्क में दिया गया है।
अब हमें टेबल में मल्टीप्लिकेशन फैक्टर लिखना है। CaCO3 का मल्टीप्लिकेशन फैक्टर होगा 100/100, CaSO4 का 100/136, MgCl2 का 100/95, MgSO4 का 100/120। इस न्यूमेरिकल में हमें फिर से Fe2O3, SiO2 दिया गया है, इनका कुछ अमाउंट दिया गया है, लेकिन मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि ये सॉल्ट सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दिए जाते हैं। Fe2O3, SiO2 ये हार्डनेस प्रोड्यूस नहीं करेंगे, तो हमें इन्हें कैलकुलेशन में कंसिडर नहीं करना है, तो हमने इस जगह को ब्लैंक छोड़ दिया, यहाँ पर कुछ भी नहीं किया, ठीक है। उसके बाद हम निकालेंगे CaCO3 इक्विवेलेंट। सो मल्टीप्लीकेशन फैक्टर इंटू अमाउंट गिवन, सो मल्टीप्लीकेशन फैक्टर ऑफ CaCO3 100/100 इंटू 10, 10 इज़ द अमाउंट गिवन फॉर दिस CaCO3। यहाँ से मुझे रिजल्ट मिलेगा 10 GPG और डिग्री क्लार्क में मिल जाएगा। सिमिलरली CaSO4 के लिए मैंने किया 100/136, दिस इज़ द मल्टीप्लीकेशन फैक्टर फॉर CaSO4, अमाउंट गिवन इज 2, इसको कैलकुलेट किया। उसके बाद आता है MgCl2, मल्टीप्लीकेशन फैक्टर फॉर MgCl2 इज़ 100/95 एंड अमाउंट गिवन इज 1, इसे कैलकुलेट किया। उसके बाद आता है MgSO4, MgSO4 का मल्टीप्लीकेशन फैक्टर है 100/120, अमाउंट गिवन इज 4, तो यहाँ से मैंने कैलकुलेट किया तो रिजल्ट आया 3.33 डिग्री क्लार्क ऑफ GPG, ग्रेन्स पर गैलन हम बोल सकते हैं। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट टोटल हार्डनेस ऑफ दिस वाटर सैंपल, टोटल हार्डनेस हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर जो भी CaCO3 इक्विवेलेंट निकला है हमारा, हम उसको सम करेंगे, तो पहला 10+1.470+1.052+3.333, जब मैं इसका सम करूँगी तो मुझे मिलेगा 15.85 डिग्री क्लार्क और GPG, ये GPG में मुझे रिजल्ट मिल गया है, दिस इज़ द टोटल हार्डनेस ऑफ गिवन वाटर सैंपल। इसके बाद मुझे हार्डनेस कैलकुलेट करनी है PPM में, ठीक है। तो मेरे पास एक रिलेशन है, 1 PPM इज इक्वल टू 1 mg/L इज इक्वल टू 0.07 डिग्री क्लार्क इज इक्वल टू 0.1 डिग्री फ्रेंच इज इक्वल टू 0.02 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर। ये रिलेशन मैंने आपको यूनिट्स ऑफ हार्डनेस जब पढ़ाई थी तब ये बताया था। तो इस रिलेशन की हेल्प से मैं इस डिग्री क्लार्क को PPM और डिग्री फ्रेंच में कन्वर्ट कर लूँगी। तो मुझे ये पता है 0.07 डिग्री क्लार्क इज इक्वल टू 1 PPM। यहाँ पे मुझे डिग्री क्लार्क मिला है 15.85, सो 15.85 डिग्री क्लार्क इज इक्वल टू 1/0.07 इंटू 15.85 PPM। जब इसे कैलकुलेट करूँगी तो मेरा रिजल्ट आएगा 226.4 PPM। दिस इज़ द टोटल हार्डनेस इन PPM। उसके बाद मुझे हार्डनेस कैलकुलेट करना है डिग्री फ्रेंच में। 1 PPM इज इक्वल टू 0.1 डिग्री फ्रेंच होता है। PPM में मेरे पास रिजल्ट आया है 226.4, तो डिग्री फ्रेंच में कितना हो जाएगा ये 22.64 डिग्री फ्रेंच। सो दिस इज़ माय रिजल्ट इन डिग्री फ्रेंच। इस तरह से हम कन्वर्जन कर सकते हैं। तो ये कुछ न्यूमेरिकल आज हमने सॉल्व किए हैं जो कि हार्डनेस कैलकुलेशन के थे। डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरा लेक्चर पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू, टेक केयर।